तो फ्रेंड्स आप ये देख सकते हैं कि आप ऐसी लाइट परचेज कर सकते हैं। ये डीजे लाइट, ये वाइसन कंपनी की लाइट है। ये देखिए 60 LED बल्ब की है, 9 वाट पर बल्ब है इसमें लाइट में। इस तरीके की आपको बॉक्स में मिलेगी। ये आप देख सकते हैं इधर डिटेल्स। 240 वाट पे है, ठीक है। ये लाइट हमने अनबॉक्सिंग की हुई है। ये है लाइट, आपको भी ये इसके साथ दोनों इसके स्टैंड इसके साथ आते हैं। यहाँ से कर स्क्रीन को टाइट कर सकते हैं आप दोनों स्टैंड्स को, दोनों साइड से दोनों का ऑप्शन दिया है। मैं आपको चालू करके दिखाता हूँ लाइट। कितनी तेज लाइट है। ये आप किसी भी चीज़ की ब्रांडिंग देख सकते हैं। ये बांसुरी कंपनी की है, कंपनी की, ठीक है। इस कोड लगा हुआ मिला है, इसमें इनपुट कोड गई है और यहाँ पे ये साउंड सिस्टम से भी कनेक्ट होकर चल जाती है। इसमें इनपुट एंड आउटपुट कोड है जो उसमें म्यूज़िक के लिए यूज़ की जाती है, म्यूज़िक के साथ ऐड होती है। एक फ़ैन लगा हुआ है इसमें बाकायदा, फ़ैन वर्क कर रहा है, अंदर फ़ैन लगा हुआ है। देखने में आपको लगता होगा सिर्फ बल्ब लगे हुए हैं, नहीं, बट काफ़ी कुछ है इसके अंदर। ये इसका मैनुअल है, मेन्यू। ये कलर देखो आप नीचे लाइट में चेंज हो रहे हैं, ये मेन्यू है। इसका मेन्यू दबाने के बाद आप जो भी आपको कोड करना है वो जो भी आपको चाहिए करने के बाद ये देखिए कितने फीचर्स इस लाइट के अंदर है। जैसे मुझे यही चाहिए, इसकी स्पीड कम तेज़ करनी है तो मैं यहाँ से, ये एक अप बटन है, एक डाउन बटन है, इनको पुश करके हम इसकी स्पीड कम तेज़ कर सकते हैं। देखिए फास्ट हो गई स्पीड, ये 10 तक जाती है, 90, कितना फास्ट हो गया। स्लो डाउन करेंगे इसको, अभी स्लो डाउन हो जाएगी, ये स्लो हो गया। हमें सिर्फ कितनी स्पीड चाहिए, एंटर कर दो। अब लाइट मैं बंद कर देता हूँ और मैं दोबारा जलाता हूँ। मैं ये लाइट यहाँ से बंद कर देता हूँ बटन से, लाइट बंद कर दी है। अब मैं दोबारा लाइट चलाऊँगा तो लाइट यहीं से जलेगी। जो कोड एंटर हमने कर दिया है, आप लाइट जितनी मर्जी बार बंद करो ऑन करो, लाइट हमेशा वहीं से स्टार्ट होगी। आपको नया कोड एंटर करना है तो फिर से मेन्यू पे जाएंगे, ये मेन्यू बटन है, मेन्यू से यहाँ से चेंज करेंगे जो भी हमें चाहिए। जैसे लाइट एक्स का कलर भी कम चीज, ये देखिए कौन से कलर में चाहिए, ये सिंगल कलर जलेगा इस तरीके से। यही कलर चाहिए, ग्रीन कलर चाहिए तो हम यहाँ एंटर कर देंगे। लाइट जितनी मर्जी बार आपकी पावर कट होगी ऑन होगी उतनी बार सिर्फ यही कलर जलेगा। ये इसमें प्रोग्रामिंग है इस तरीके की। हम इसमें दिखाते हैं आपको साउंड सिस्टम के साथ कि ये म्यूज़िक के साथ भी कैसे वर्क करती है। यहाँ तो ये डीजे के लिए बना हुआ स्पेशली, डीजे कनेक्ट करना हो आप ताली बजा के कलर चेंज कर सकते हैं इसका, या साउंड आपका घर में बज रहा है और आपने लाइट लगा रखी है तो साउंड के साथ इसमें अंदर माइक वगैरह लगा हुआ है, तो साउंड कैच होने पे अपने आप कलर चेंज करेगा म्यूज़िक के अकॉर्डिंगली। ये देखिए स्टार्ट किया हमने, कोड नंबर ये आगे बढ़ाएंगे, ये इसका कोड है DE10, इसको एंटर कर देंगे। यहाँ पे ये एंटर कर दिया हमने DE10। अभी देखिए फ्रेंड्स, अभी लाइट आपके सामने है। अब मैं इसका म्यूज़िक ऑन करूँगा, म्यूज़िक ऑन होने के साथ ये मैं लाइट बंद कर देता हूँ। ये देखिए रूम के अंदर लाइट बंद हो गई है। मैं म्यूज़िक कनेक्ट करता हूँ, म्यूज़िक मैं इसमें जैसे इसमें कोई गाना चलाऊँगा, लाइट हर एक गाने के साथ ही मूव करेगी, जैसे म्यूज़िक बजेगा उसके अकॉर्डिंगली। देखिए अभी म्यूज़िक कम है, इससे साउंड नहीं जा रहा। जैसे ही मैं ताली बजाता हूँ देखो लाइट चेंज हो जाती है। जितनी बार मैं साउंड करूँगा
तो आप बीट पे भी चेंज होती है, और जैसे म्यूज़िक में बीट आती है ये उस अकॉर्डिंग चेंज होती है। जितनी आवाज़ को मिलेगी उस हिसाब से चेंज होगी। तो फ्रेंड्स आप ये देख सकते हैं कि आप ऐसी लाइट परचेज कर सकते हैं घर के लिए। म्यूज़िक के अकॉर्डिंग लाइट चेंज होती है, जितना म्यूज़िक होगा जैसे लाउड होगा इसको जितना साउंड मिलेगा उस तरीके से चेंज हो जाता है। अब म्यूज़िक जैसे हमने स्लो कर दिया तो आवाज़ अभी कम हो गई है, तो इसलिए ये अभी कम चेंज कर दिया। अगर जैसे मैं म्यूज़िक बढ़ाऊँगा, जैसे वॉल्यूम इसको मिलेगा ज़्यादा, ये देखिए सामने म्यूज़िक सब रखा हुआ है, वहाँ से जैसी आवाज़ आ रही है तो ये म्यूज़िक बढ़ जाता है। देखो जैसे साउंड आएगा बोलने का चेंज होगा। आप भी एक ऐसी लाइट खरीद के, ये लाइट अप्रॉक्स आपकी 1000 रुपीज़ से लेके आपका 1000 से 1300 रुपये के आसपास आ जाती है। तो आप किसी अच्छी दुकान से लाइट लें। हालांकि गारंटी इस लाइट में मिलती नहीं कहीं से भी, उनको पीछे से गारंटी नहीं मिलती इसलिए वो गारंटी देते नहीं है, लेकिन लाइट ख़राब होती भी नहीं है। और वैसे अगर ख़राब कुछ इशू हो जाए तो रिपेयरिंग हो जाती है, ऐसा कुछ नहीं कि रिपेयर नहीं होती है। तो लाइट काफ़ी अच्छी है। ये 60 बल्ब वाली लाइट लो तो ज़्यादा अच्छा है। छोटे बल्ब की भी आती है लेकिन वो उतना अच्छा नहीं है, तो आप ये 60 बल्ब वाली लाइट लो। इसमें 60 बल्ब लगे हुए हैं, तो 60 बल्ब की लाइट लें और आप नवरात्रे और दिवाली पे अपने घर को डेकोरेट कर सकते हैं म्यूज़िक के साथ में। ओके दोस्तों, धन्यवाद।